Very good morning students. Welcome to Gyanmanchi Vidyapeeth Mahua online digital platform. As you know, I am your science teacher Vatsal Trivedi. So आज हम लोग chemistry unit के अंदर हम नया एक chapter start करने जा रहे हैं, जो हमारे chemistry unit number 1 का जो last chapter होगा, जिस chapter का नाम है materials, metals and non-metals chapter number 4 in your सप्लीमेंट्री बुक पेज नंबर 10, वहाँ से स्टार्ट करेंगे। उसके अंदर सबसे पहले हम प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 6.1 क्लियर करेंगे, क्योंकि ये जो चैप्टर है वो जो हमने पहले प्रीवियस ईयर में भी देख लिया था। सो मेटल्स नॉन मेटल्स क्या होता है वो हम सबको मालूम है, फिर भी हम ये यूनिट के अंदर देखने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट इट। क्वेश्चन नंबर 6.1 ऑन योर सप्लीमेंट्री बुक पेज नंबर 12, प्लीज ओपन योर सप्लीमेंट्री बुक। Observe the first rupees coin. How does the coin appear to you? So write your observation in your table. So आपके जो पेज नंबर 12 है उसके ऊपर 6.1 क्वेश्चन के अंदर आपको एक टेबल दिया गया है, उसके अंदर आपको लिखना है। सो फर्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी, उसके अंदर लस्टर से हार्डनेस है, मेलेबिलिटी है, वो सब कुछ लिखा। और देन डज इट शाइन, यस और नो, वो आपको लिखना है। सो आयरन नेल कॉइन मेटल्स, ओके, उसके बारे में हम पहले लिखेंगे। सो फर्स्ट, सेकंड सल्फर नॉन मेटल्स, सो ऑब्जर्व द सल्फर, वी कैन ऑल्सो द यूज ऑफ पीस ऑफ लीड पेंसिल इन केस ऑफ सल्फर इज नॉट अवेलेबल। हाउ डज अ लीड अपीयर टू यू? राइट योर ऑब्जर्वेशन इन योर टेबल इन लास्ट कॉलम। सो टच एंड फील द कॉइन एंड द सल्फर और अ लीड, नॉट डाउन योर ऑब्जर्वेशन इन योर टेबल। सो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं, देन ऑब्जर्व द कॉइन एंड द सल्फर लीड एंड थिंक if they can be beaten continuously into sheet, not your observation in your below table. So first luster, does it shine? Yes. Sulfur, no. Second is hardness, how does it feel? Hard, or sulfur is soft. Then next one, malleability, can it beaten into sheets? Yes. और सल्फर और लीड हमने टच करके देखा, यहाँ पे आएगा नो। सो आपको ये लिखना है आपकी सप्लीमेंट्री बुक के अंदर, डायरेक्टली आप लिख सकते हो और देन आफ्टर फोटोग्राफ क्लिक करके मुझे सेंड करना। सो अभी हम एक वीडियो के थ्रू आगे की जो प्रोसीजर है वो हम समझेंगे, क्या हो रहा है, हाउ इट इज वर्क, what is metal, what is non-metal, what is the properties of metal and non-metals. So ये सारी चीज़ एक वीडियो के थ्रू हम समझेंगे, सो ध्यान से देखना, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। सो लेट्स स्टार्ट इट। Differentiate between metal and non-metal on the basis of their physical and chemical properties. In this video, we will learn how to differentiate between metals and non-metals on the basis of their physical properties in detail. When you look closely at a metal object, like a piece of jewelry or a cooking vessel, you may notice that it shines. Metals have a shiny appearance. This quality is called luster. Now, do you find the same called ductility? A charcoal can be cut with a knife easily. Is it possible to break charcoal? No. First, metal shiny hota hai. So that's why the properties of first properties of metal is a lustrous, athwa lustrous. This is because charcoal is a non-metal. Non-metal
नॉन मेटल्स जो होते हैं वो लस्टूडियस नहीं होते, उस वो शाइन नहीं करते हैं, दैट्स व्हाई इट्स हैज अ नॉन लस्टूडियस प्रॉपर्टी। So we can say that metals are lustrous and non-metals are not. Now, is it possible to break a steel or aluminium utensil with your hands? No, but if you try breaking a pencil or an eraser, it breaks easily. This is because metals are mostly hard, non-metals are brittle, with the exception of sodium and potassium, which are soft enough to be cut with a knife. If you take a piece of iron and strike it hard with a hammer several times, you will notice that it starts to take the shape of a sheet. This property of metals to be beaten into thin sheets is called malleability. Now, if you try beating a charcoal with a hammer, it turns into a powder, right? जिसमें सिर्फ शीट बन सकती है, जिस शीट बन सकती है उसको हम बोलेंगे मैलेबिलिटी। जिसमें से वायर बन सकते हैं, उस तरह से जो कुछ भी सब्सटेंसेस में हमको मिलते हैं उसको हम क्या बोलेंगे, डक्टिलिटी। तो जो जिसकी प्रॉपर्टीज डक्टाइल होगी उसको हम डक्टिलिटी बोलेंगे, वायर बनना यानी कि डक्टिलिटी प्रॉपर्टीज होती है। So here are the some properties of metals and non-metals. Lustrous, hard, ductile, sonorous, यानी कि जिसके अंदर से शाइन आवाज आ सकती है प्रॉपर लाइक बेल। गुड कंडक्टर ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। व्हाइल द नॉन मेटल्स, द प्रॉपर्टीज ऑफ नॉन मेटल्स इज डल, ब्रिटल, नॉन डक्टाइल, नॉन सोनोरियस, बैड कंडक्टर्स ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। तो ये आपको याद रखनी है प्रॉपर्टीज। इसके बेसिस पर हमने जो पहले क्वेश्चन किया था, देन आफ्टर, उसमें से हाफ वाला क्वेश्चन हम अभी इसके बाद हम सॉल्व करने वाले हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट इट। आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से प्रॉपर्टीज होती है। नाउ सॉल्व प्रैक्टिस क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 6.2 ए एंड बी। फर्स्ट फिल इन द ब्लैंक्स इन गिवन बिलो। द ब्लैंक ए इज मोस्ट मेटल्स आर हार्ड एंड सॉलिड बट सोडियम लिथियम एंड ब्लैंक आर सॉफ्ट एंड वी कैन कट विथ नाइफ। एंड द सेकेंड ब्लैंक इज, ब्लैंक इज अ मेटल विच एग्जिस्ट अ लिक्विड स्टेट एट अ रूम टेम्परेचर। सो आंसर इज दैट पोटेशियम एंड मर्क्यूरी। ओके, सो आपको लिखना है पोटेशियम इन अ फिगर इन ब्लैंक नंबर ए
And the answer of Mercury is the blank number B. Now, again, start practice question number 6.1 in SB12. यहाँ से हमको D से G तक का बाकी था जो हम यहाँ पे हम clear कर रहे हैं. So, ductility, can it be drawn into wire? उसमें से wire बन सकता है. Sonority, क्या उसमें से आवाज प्रोड्यूस हो सकती है? Does it make ringing sound when it struck? Conduction of electricity, does it conduct electricity? आपको ये लिखना है. Does it conduct heat? Conduction of heat उसकी property वो follow करता है. So answer is that first, ductility can be drawn into wires. Yes, sulfur, no. Sonority उसके अंदर वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करता है. यस, बट जो लीड है वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करता है. कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, यस, लीड के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो सकती, वहाँ पे आगे आ जाएगा नो. कंडक्शन ऑफ हीट, वहाँ पे वो हीट कंडक्ट करती है. सो आंसर इज यस, बट द सल्फर और अ लीड कैन नॉट बी कंडक्ट हीट. सो ये आंसर आएगा. So now we will solve the practice question number 6.3, 6.5, 6.7 and NCERT exercise question number 6, A or B. So पूरे वीडियो के अंदर हमने आज डे 10 और 11 दोनों कंबाइन लिया है क्योंकि कंटेंट वाइज पूरा हमारे पास टाइम था, दैट्स व्हाई. देन आफ्टर सारे क्वेश्चन आंसर आप सभी को एज अ होमवर्क फायर बुक के अंदर लिखकर फोटोग्राफ क्लिक करो और सेंड टू योर टीचर, यानी कि मुझे एज अ होमवर्क. ओके, so let's start the practice question number 6.3 on your supplementary book page number 12. Name the properties of metals or non-metals for the following description. The properties that allows to materials to be beaten into sheets and the properties that allows to materials to be drawn into wires. So answer is that malleability or ductility. जिसमें से sheet बन सकती है उसको malleable material होता है, और जिसमें से वायर्स बन सकते हैं वी कैन से दैट द प्रॉपर्टीज इज डक्टिलिटी. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6.5, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज ऑफ कॉपर कैन नॉट बी यूज्ड फॉर मेकिंग इलेक्ट्रिक वायर्स. ओके, सो द आंसर इज दैट कलर. नेक्स्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 6.7, कैन एनी ऑफ द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल्स बी चेंज. किसी भी फिजिकल प्रॉपर्टीज मेटल्स और नॉन मेटल्स की चेंज हो सकती है, गिव अ रीजन फॉर योर आंसर. सो द आंसर इज नो, चेंज नहीं हो सकती है. दिस फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स और नॉन मेटल्स कैन नॉट बी चेंज, चेंज नहीं हो सकती. दिस इज बिकॉज मेटल्स एंड नॉन मेटल्स आर एलिमेंट्स एंड द एलिमेंट्स डिस्प्लेस देयर ओन सेट ऑफ द प्रॉपर्टीज. For example, hardness of a metal is physical property that cannot be changed. Next one is that NCERT exercise question number 6, A or B on your page number 54. If you have NCERT book, so please open, otherwise don't worry, you can solve directly through the video. So give a reason for the following. Aluminium foils are used to wrap fold items and the Immersion rods for heating liquid are made up of the metallic substances. So uske reasons dene. So reason is here, aluminium is highly malleable and thus it can be beaten into the sheets to make a foil. Humko aluminium foil hum dekhte hain. Okay, it does not react with the food items and hence it is safe. And the next B का reason है, metal is a good conductors of a heat of an electricity. Immersion of rods get heated easily when electric current is passed through them. They are heating the liquid. So आज के video के अंदर आपने जो कुछ भी question answer देखे, सारे question answer हमको आपको easily समझ में आ जाए इस तरह से, और जो कुछ भी टॉपिक हमने कवर किए सभी आपको लर्न करना है. सारे क्वेश्चन आंसर एज होमवर्क लिख कर क्लिक करके मुझे सेंड करना है एज होमवर्क. सो अभी
आज का हम यहाँ तक रखेंगे. नाउ वी विल मीट ऑन नेक्स्ट डे विथ न्यू टॉपिक. ओके सो तब तक के लिए स्टे हैप्पी स्टे होम. थैंक यू वेरी मच. टू बी कंटिन्यू इन नेक्स्ट वीडियो फन विद साइंस. एंजॉय द साइंस. बाय बाय. टेक केयर.